नमस्कार दोस्तों, मैं अरुण। स्वागत है आपका एके मोटर चैनल में। आज हमारे पास है अस्टन मार्टिन V12। इस गाड़ी में कंप्लेंट है कि सुबह सुबह ये स्टार्ट नहीं होती, 4-5 साल में स्टार्ट होती है और आधा घंटे तक मिसिंग करती रहती है, स्मोक देती है ज़्यादा। तो ये हम पहले इसको ट्रायल ले रहे हैं, फिर इसको जाके हम इसका हेड करने वाले हैं, चेक करेंगे क्या है। इसका भी एक प्रोसेस है, डायरेक्ट हेड नहीं कर सकते। पहले जाके सबसे पहले हम इसका कंप्रेशन चेक करेंगे पर सिलेंडर का, उसके अकॉर्डिंग फिर चलेंगे। ये गाड़ी एक बार स्टार्ट हो गया आधा घंटा मिसिंग करके, उसके बाद दिन में बिल्कुल ठीक चलती है। कंप्लेंट है मॉर्निंग में, रात को इसको स्टार्ट करके छोड़ो, सुबह जब भी आगे स्टार्ट करोगे 5 से 6 साल में स्टार्ट होगी और स्मोक देगी, मिसिंग करेगी इससे ज़्यादा। तो उस चक्कर में इसके हर सिलेंडर का मिसफायरिंग का कोड आ जाता है, ऑक्सीजन की लाइट आ जाती है और गाड़ी में पिकअप तो बिल्कुल है ही नहीं, बिल्कुल पुअर पिकअप है। फ्यूल लगाने में बिल्कुल जीरो हो रखी है। अभी भी इसको चेक कर रहे हैं, टेस्ट ड्राइव लेके इसको जाके हम हेड खोलेंगे। आगे दिखाते हैं आपको क्या क्या है प्रोसीजर, एक ही जो स्टेप बाय स्टेप वो हम आपको चेक करवाएंगे, क्या चीज़ खराब है क्या नहीं। जैसे कि आप देख रहे हैं, गाड़ी को हम भगाने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन गाड़ी का रिस्पॉन्स ही नहीं कर रही है अभी। इसके बाद हम अभी तो गाड़ी ख़राब है, इसको ठीक करने के बाद दोबारा से ट्रायल लेंगे, उसके ऊपर फिर अलग से अगली वीडियो बनाएंगे। देख सकते हैं कितनी सिक्योरिटी यहाँ पे। हम अभी जा रहे हैं वर्कशॉप में जाके इसको पहले स्कैन करेंगे, कोई और फॉल्ट तो नहीं है, कोई लीकेज तो नहीं है। उसके बाद हम इसको हेड का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। हम आ गए वर्कशॉप में, जैसे कि मैंने आपको बताया था, ये है V12 इंजन 6000 सीसी का। इसको हम हेड का प्रोसेस स्टार्ट कर रहे हैं क्योंकि इसके हेड में प्रॉब्लम है। खोलने वाले हैं, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको दिखाऊंगा कहाँ कहाँ प्रॉब्लम है, सारा चलेगा। गड्ढे बड़ा डब्बा उठा सामान लेने के लिए। ये अस्टन मार्टिन हेड का हेड सुबह सुबह करती है, वहाँ देखिए अंदर में 5 से 6 साल में स्टार्ट होती है। मैं सामान लेने के लिए तो टेबल लगा लो। वहाँ से लेकर आना पुरानी ये देख, अरे गाड़ी लगाना चलो, चोरी वाली लगा, ये नहीं रुकेगी, जाते ये नहीं आ गया।
प्लग। इस वाले प्लग की कंडीशन तो ठीक है, मतलब सबकी ठीक है, लेकिन काले भी सारे हैं। हाँ हाँ, मैंने फोटो ऊपर से होना चाहिए था। अभी अगर सही दिखाया ना कंप्रेसर, फिर दबा के देखें। तो गाइस अभी हमने इसकी इतनी फिटिंग खोल ली है कि हम इसका कंप्रेशन चेक कर सकें इंजन का, सिलेंडर वाइज सिलेंडर। सबसे पहले हेड खोलने से पहले हम इसका कंप्रेशन चेक करने वाले हैं इंजन का, 12 सिलेंडर के, क्योंकि जब तक कोई सिलेंडर वीक नहीं होगा, जब तक गाड़ी स्मोक नहीं देगी, स्टार्टिंग हार्ड नहीं होगी। अभी हम इसको चेक करते हैं। हालांकि ऑयल सील लीक होने से भी स्टार्टिंग में दिक्कत आएगी, सुबह स्मोक देगी और स्टार्ट नहीं होगी, थोड़ी हार्ड स्टार्टिंग होगी। पहले हम इसका कंप्रेशन चेक कर लेते हैं। चलिए देखते हैं कंप्रेसर की हालत क्या है। चल हम अपने हिसाब से करना चाह रहे हैं। मैं बताऊँ गोविंदा, एक काम करो, यहाँ पर गोटी बताओ इसमें। अरे टूट जाएगी यार ये कैम। तो दोनों में फंसा देना, बराबर बराबर अगर गोटी रहेगी ना तो टूटेगी नहीं भाई। अगर देख गोटी अगर बराबर लगेगी तो कहाँ टूट जाएगी भाई, तो खुद सोच। दोनों को जो सपोर्ट दबा के रखिएगा। वो देखते जाइए।
कट रहा भी इसी में। बस बस नहीं होना चाहिए, है ना? चैन पाएगी नहीं। हाँ हाँ ऐसे देखिए होगी होगी ना, थोड़ा उठाना पड़ेगा। कुछ है क्या? लग रहा है। इधर टेम्परेचर का सेंसर तोड़ा नहीं है, हाथी है इंजन। रख दे। अभी हमने हेड को इंजन से निकाल लिया है। पिस्टन की कंडीशन एक बार चेक करते हैं। पिस्टन पे ऑयल आया हुआ है, वो मैं दिखाता हूँ आपको कितना ऑयल है। सारे पिस्टन पे ऑयल आया हुआ है, सारे पिस्टन भीगे हुए हैं ऑयल में। इतना ऑयल आया हुआ है इस पर। हेड की कंडीशन चेक करते हैं। हेड को पलट कर देगा। इसकी हेड की वाल सील होती है वो सारी लीक हो गई है। इसकी गाइड भी कटी हुई है, बाल में प्ले भी है, चेक किया है। सारे ऑयल में भीगे हुए हैं। इसी की वजह से सुबह सुबह गाड़ी स्टार्टिंग में प्रॉब्लम करती है। इस हेड को वाल सील वगैरह हेड के लिए भेजते हैं इसको।